हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे हर्बल कफ एंड कोल्ड रेमेडी जोशिना के बारे में, जो एक बेस्ट कंपनी हमदर्द द्वारा बनाई जाती है, जिसका प्रचार प्रसार हाल ही में अभी बाबा रामदेव द्वारा कराया गया और इसके प्रोडक्ट्स की बिक्री उरूज पर पहुंची। ये आप देख सकते हैं हमदर्द वालों की जोशिना 200 ml सिरप, जो कफ एंड कोल्ड एंड स्नीजिंग व थ्रोट की ईचिंग को दूर करती है व सर्दी खांसी में बहुत लाभप्रद है। थैंक यू।